याह थैंक यू सो मच। अब यहाँ बिल्कुल ठीक लग रहा है, वरना ऐसे होता था जब मैं कान दबाऊँ ना तो मुझे आवाज़ सी आती थी अंदर, इज़ लाइक बबल टाइप का, बट मुझे अब कुछ नहीं लग रहा है। याह थैंक यू सो मच। थैंक यू। आप कहाँ से? मैं लंदन से हूँ। मैं मम्मा के साथ आई हूँ, मैं 2 साल से वहाँ पर हूँ। ये दर्द कब से था ये प्रॉब्लम? ये तो मुझे बचपन से दर्द था। बचपन से दर्द था, डॉक्टर ने मुझे सर्जरी का बोला था। उन्होंने मुझे बोला कि कान में छेद है तो आपको सर्जरी करवानी पड़ेगी। एंड आई वाज़ लाइक नहीं, मुझे सर्जरी नहीं करवाना है। तो अभी मुझे रिसेंटली भी दर्द हुआ, मैं हॉस्पिटल एडमिट हुई, डॉक्टर ने मुझे सिप्रोफ्लॉक्सासिन ईयर ड्रॉप्स दिए थे। एक बार और चेक कर लेना। नहीं, तो कुछ नहीं हो रहा है। नो, नहीं ठीक लग रहा है चलो, मुझे। तो ऐसे कोई साथी हैं, ऐसे कोई बहन है जिनके कानों में प्रॉब्लम है और यूट्यूब पर मेरी क्लास लगती है हर शनिवार हर मंगलवार रात को 8 बजे। हिंदुस्तान का टाइम है 8, उसके बारे में कह रहा हूँ। लंदन से है, अगर कोई लंदन से कोई वीडियो देख रहा है तो उनके लिए सुनहरा मौका है। आप अपने घर से भी ठीक हो सकते हैं मेरे साथ जुड़कर। हर शनिवार हर मंगलवार रात को 8 बजे। जो नंबर दे रहा हूँ उस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर देना, आपके पास लिंक पहुंच जाएगा। 7734847026 नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर देना, आपके पास लिंक पहुंच जाएगा मेरे साथ कैसे जुड़ना। उस लिंक को खोलकर हर शनिवार हर मंगलवार जुड़ना। 7 समुद्र पार से है, फर्क है।